हाल तो होता ही देख लो यार पहला में ऊपर कर लेना पैर। हाँ मेरा टेबल ऊपर है, मेरा चप्पल चप्पल पहना हुआ है। आराम से बैठना। हाँ सर में आराम से। हाँ घंटी निकल गई। ड्राइवर को बुलाओ निकले यहाँ। अरे इधर जाओ ना ब्रिज पे से। अरे इतने कम में क्या, इससे भयंकर भेजा सुबह। तो मैं आए तो गाड़ियाँ लाइन से खड़ी थी, ब्रेक डाउन थी, मर्सिडीज BMW